नमस्कार दोस्तों, आज मैं फिर आप लोगों के बीच आया हूँ एक सर्किट लेकर। ये TCL सर्किट है। अधिकतर नए जो कारीगर होते हैं जिनको सीखने की इच्छा होती है, वो कारीगर्स लोगों को अधिकतर चीजें जो जानकारी नहीं रहती कि कहाँ पर कितना वोल्टेज आना चाहिए, फिर अनुमान से वो लोग ढूंढते रहते हैं कि कहाँ कहाँ पर क्या चेक करूं, और फिर भी उन्हें कुछ जानकारी हासिल नहीं हो पाती है। तो आज मैं आप लोगों को ऑफलाइन ही सारे कंपोनेंट्स की जानकारी प्लस कहाँ पे कितना वोल्टेज आएगा वो बताने वाला हूँ। दोस्तों, सबसे पहले पावर सप्लाई जब इन करते हैं तो यहाँ पर दिया हुआ है कनेक्टर। आप देखिए यहाँ पर एक कनेक्टर दिया हुआ है, ये एक यहाँ पर भी कनेक्टर दिया हुआ है। कंफ्यूजन होती है हमारे बीच की हम आखिर किस कनेक्टर को कनेक्ट करें। दोस्तों, यहाँ पे देखिए ये वाला जो कनेक्टर दिया हुआ है, इसके यहाँ पर एक स्पार्किंग साइन दिया हुआ है, AC का साइन दिया हुआ है। अगर दिख रहा हो तो बेहतर है, नहीं तो और भी एक चीज है यहाँ पर दिया हुआ है, ये जो हम देख सकते हैं। ये क्या है? ये एक फ्यूज है। ये फ्यूज हमें बताता है कि मेन पावर सप्लाई यहीं देना है हमें। अगर गलती से कभी इसमें कनेक्ट हो जाता है तो कोई टेंशन नहीं है, सर्किट को कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन चालू नहीं होती टीवी। कुछ सेकंड या मिनट्स के लिए चालू होकर फिर बंद हो जाती है, फिर चालू नहीं हो पाती है। इसके लिए मेन कनेक्टर AC कनेक्टिंग करने के लिए यहीं से आप कनेक्ट कर सकते हैं, AC 220 वोल्टेज। ओके, फिर ये फ्यूज के माध्यम से होते हुए ये यहाँ से कुछ कंपोनेंट्स के थ्रू होते हुए यहाँ पे 4 डायोड लगा हुआ है जो एक ब्रिज बना रहा है। ये देख लीजिए, ये ब्रिज बनाता है, ये सर्किट में ब्रिज बनाता है। अब यहाँ से हमारा पावर सप्लाई AC को छोड़कर DC बनता है और फिर मिलता है ये बड़े वाले कंडेंसर को, जिसको हम फिल्टर भी बोलते हैं। ये यहाँ पे करंट को फिल्टर करता है। अब आ जाइए, हम लोग A साइड आ जाते हैं। ये इधर से मैं आप लोगों को समझाता हूँ, बहुत अच्छा होगा, समझना आसान रहेगा। ये हमने यहाँ से AC इनपुट किया, हमको ये फ्यूज के माध्यम से यहाँ से करंट आते हुए ये यहाँ से 2 डायोड को मिला और इधर से आकर 2 डायोड को मिला। यानी कि फेस जिधर भी रहेगा वो 2 डायोड से मिलेगा और यहाँ से न्यूट्रल 2 डायोड को मिलेगा और यहाँ से DC। यहाँ जब DC बन जाएगा तो वो यहाँ पे 300 वोल्टेज बनाएगा। कितना? 300 वोल्टेज बनाएगा हमारे मेन फिल्टर पे। ये जो बड़ा वाला कंडेंसर आप लोगों को मैंने दिखाया था, ये वाले कंडेंसर पे यहाँ पे कितना 300 वोल्टेज बनाएगा। फिर इसके बाद यहाँ पर सबसे छोटी प्रॉब्लम होती है कि हमें मिलता नहीं है। यहाँ पर 2 रजिस्टर लगे हुए हैं लाइन से, एक यहाँ और एक यहाँ, जो मैं आप लोगों को दिखा दूं। ये देखिए, यहाँ पे 2 रजिस्टर लगे हुए हैं, ये एक साथ में 2 रजिस्टर लगे हुए हैं। यहाँ से क्या होता है कि ये 300 वोल्टेज को ये रजिस्टर यहाँ पर 150 में कन्वर्ट कर देता है, सीधा 50% कम कर देता है, या 170 के आसपास कर देता है ना। फिर यहाँ से ये रजिस्टर, दोनों की वैल्यू सेम है, यहाँ से ये रजिस्टर यहाँ पे 17 वोल्ट देता है। यहाँ से इसको फिर कम करके यहाँ 17 वोल्ट दे देता है, जो कि हमारे एक यहाँ पर इसको ट्रांजिस्टर को मिलता है। फिर उसके बाद ये वाला 300 वोल्ट पॉजिटिव साइड से आते हुए यहाँ पे जो ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, दिखा दूं मैं आप लोगों को। ये एक ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, ये ट्रांसफार्मर को होते हुए ये यहाँ से आता है, फिर यहाँ इसके सेंटर को, ये क्या है? हमारा ट्रांजिस्टर है। ये जो भी हो, अगर ये खराब होता है तो ये शॉर्टिंग दिखाता है ना। ये दोनों की शॉर्टिंग मिलती है, या तीनों में से आपस में किसी न किसी की शॉर्टिंग मिलेगी, मतलब ये खराब है। लेकिन अगर ये खराब है तो आप इसको निकालने के बाद यहाँ पर पावर चेक करिए एक बार। यहाँ पर अगर पावर चेक करते हैं, 1 वोल्ट से कम पावर अगर यहाँ पे आता है, जैसे कि 0.50, 0.74, पॉइंट समथिंग कुछ, तो ये यहाँ का रेंज जो यहाँ पर अपना वोल्टेज आ रहा है
वो ट्रैक सही है। यहाँ का वोल्टेज हमारे लिए क्या है, यहाँ का वोल्टेज सही है। उसके बाद यहाँ पे हमें 300 वोल्टेज बीच वाले को मिलता है और एक ग्राउंड हो जाता है। ये फिर पावर जनरेट करता है और हमें आगे पास करता है। और उसके बाद हमारे ट्रांसफार्मर के माध्यम से यहाँ पे पावर आते है एसी में। लेकिन फिर इन एसी को यहाँ पे कन्वर्ट करता है कौन, हमारा ये डीसी। डीसी कन्वर्ट कौन करता है, यहाँ पे डायोड। ये डायोड क्या करता है, डीसी में कन्वर्ट कर देता है। जबकि यहाँ पे जो पहला वाला डायोड लगता है, ये पहला डायोड, ये यहाँ पे 110 वोल्टेज बनाता है, जो कि यहाँ से होते हुए पूरी टीवी की सर्किट को ये इधर एचटी तक पावर सप्लाई जाता है, यहाँ से 110 वोल्टेज का। उसके बाद सेकेंड डायोड है यहाँ पर, एक सेकेंड डायोड यहाँ पर जो 26 वोल्ट बनाता है। ये 26 वोल्ट बनाते हैं, ये हमारे वर्टिकल सेक्शंस में जाता है। उसके बाद आता है थर्ड डायोड। ये डायोड हमें 12, 10, 9, 10, 12 के आसपास बनाता है ये। हाँ, अगर 9 से कम हो, 8 वोल्ट या 7 वोल्ट होता है, तो हो सकता है कि टीवी आपकी थोड़ी देरी से चालू होती है। तो ये कंडेंसर जब 10 या 12 वोल्ट बनाता है, तो वो यहाँ से यहाँ पे आता है, हमारे क्रोम आईसी को करंट पास करता है। क्रोम आईसी को 5 वोल्ट, 8 वोल्ट ये पास करता है। ओके, उसके बाद ये फोर्थ वाला जो डायोड है ना, ये डायोड 14 वोल्ट बनाता है। ये डायोड का काम है, इसका सेक्शन जाता है हमारे ऑडियो सेक्शन में। ये कहाँ जाता है, हमारे ऑडियो सेक्शन में। और उसके बाद ये देख लीजिए, हमारे पास एक हिटसन लगा हुआ है, बड़ा सा हिटसन है ये एल्यूमिनियम की जो पट्टी लगी, इसे हिटसन बोलते हैं। ये क्या करता है, जो हमारे कंपोनेंट्स इसके सर्किट के अंदर जो हीट होते हैं, उनकी हीटिंग को अपने अंदर ऑब्जॉर्व कर लेता है, अपने अंदर खींच लेता है। जिसमें सबसे ज्यादा हीट होने वाली में एक ये है, एक ये हीट होती है। यहाँ पे ऑडियो आईसी जो हीट होती है, जिसके लिए एक लगा हुआ है एल्यूमिनियम की पट्टी, उसके हिसाब से ये हमारा ट्रांजिस्टर होता है, पावर सप्लाई ट्रांजिस्टर। ये भी, लेकिन एक चीज है, ये पावर सप्लाई ट्रांजिस्टर कोई भी खराब हो, कोई भी नंबर हो, लेकिन आप यहाँ पे 1802 बिंदास लगा सकते हैं, कोई टेंशन नहीं। 1802 आराम से यहाँ लगा सकते हैं आप। और ये वाला इसको व्यू बोलते हैं, इसको हॉरिजॉन्टल ट्रांजिस्टर बोलते हैं, हॉरिजॉन्टली ट्रांजिस्टर, है ना। अगर ये खराब हो तो आप यहाँ पर इसकी जगह पे बेझिझक 1803 लगा सकते हैं। और ये है हमारा वर्टिकल आईसी, ये वर्टिकल आईसी। इसके बारे में भी आपको अगली वीडियो मिलेगी। और उसके बाद आपको मिलता है यहाँ पर 110 वोल्टेज डीसी को स्टोर करने वाला ये कंडेंसर। उसके बाद फिर एक ये कंडेंसर है आपके पास, ये है, ये ऑडियो के लिए। ओके फ्रेंड्स, ये है हमारा क्रोम आईसी जो मेन आईसी कहलाता है। इसमें ये मेन आईसी है, ये सबको क्या करता है, सिस्टमेटिकली चलाता है, किसको कितना वोल्टेज देना है सबका। एक तरह बोल देते तो ये हमारा ब्रेन है, दिमाग होता है। तो दोस्तों, और इसमें हमारे पास ये है EXT, फ्लाई बैक ट्रांसफार्मर बोलते हैं इसको। ये क्या है, फ्लाई बैक ट्रांसफार्मर। ये बहुत हाई वोल्टेज जनरेट करता है एक्चुअली। काफी अलग अलग वोल्टेज लोग बताते हैं इसके बारे में। कोई कहता है 27,000 वोल्ट बनाता है, कोई कहता है कि 11,000 वोल्ट बनाता है। लेकिन ये वोल्टेज जो भी बनाता है, ये काफी हैवी वोल्टेज बनाता है, जो यहाँ से आग की तरह स्पार्क होता है। ये इसके माध्यम से स्पार्किंग होती है और हमारी ये पिक्चर ट्यूब के CRT में लगा हुआ रहता है। और ये पावर सप्लाई जो देता है, जो भी देता है, शायद कंफर्म नहीं है मुझे कि क्या देता है, 11,000 देता है कि 27,000 वोल्टेज देता है। लेकिन जो भी देता है बहुत खतरनाक वोल्टेज रहती है इसकी। इससे जितनी दूरी बनाए रहे आप उतना बेहतर है, क्योंकि ये अगर लगता है तो अगर अच्छे से लग गया तो फिर जान भी जा सकती है। तो इससे बच के रहना चाहिए हमें। और अब बात आती है दोस्तों यहाँ पर बेस का। ये हमारा बेस है जो ट्यूब में पीछे कैप की तरह लगाया जाता है, बेस है। और ये बेस प्लेट बोलते हैं इसको, पूरा क्या बोलते हैं इसको हम, बेस प्लेट। ये एक बेस प्लेट है।
और इसके बाद अगर हम आते हैं तो एक चीज और हमारे पास बचता है कि हमारी जो टीवी के बेस प्लेट पे वो पावर जाता है वो यहाँ से जाता है। ये देखिए यहाँ पे आपको मैं दिखा दूं एक चीज। यहाँ पे देखिए एक सफेद पट्टी लगी हुई है, दिख रही होगी आपको। ये सफेद पट्टी आ जाती है आपको बेस प्लेट पे पावर लेकर, और एक ये जाती है पट्टी, ये कलर आरजीबी को लेकर जाती है। ये हमारी आरजीबी यहाँ से बनती है और लेके इधर बेस प्लेट पे लाके देती है, जिससे हमें पिक्चर्स में कलर्स मिलते हैं। ओके। और एक चीज है यहाँ पर 180 वोल्टेज यहाँ बनता है। देखिए यहाँ पे फ्लाईबैक ट्रांसफार्मर के पहले वाले टर्मिनल पे 180 बन जाता है। ये यहाँ पर हमें 180 वोल्टेज मिलता है। यहाँ पे 180 वोल्टेज मिलता है, जो यहाँ से होते हुए ये एक डायोड के माध्यम से कंडेंसर को होते हुए, जो कंडेंसर का वैल्यू है 10 माइक्रोफैराड 250 वोल्टेज का, और इसके माध्यम से होते हुए यहाँ पे 180 बनता है, और वो यहाँ पे आके बेस प्लेट को हमारे ऑन करता है, जिससे हमारी टीवी ऑन हो जाती है। और दोस्तों बस इतना कुछ है। एक चीज और है कि यहाँ पे 5 वोल्ट भी कभी कभार हमें देखना पड़ता है, जो यहाँ पर है। ये हमारा ट्यूनर होता है, जो पहले ट्यूनर हुआ करता था, अब नहीं है। किसी टीवी में आपको दिखा दिया जाएगा, किसी सर्किट में आपको दिखा दूंगा ट्यूनर है। यहाँ पे 5 वोल्ट, ये 5 वोल्ट भी बहुत मायने रखता है टीवी को स्टैंड बाय मोड पे ले जाने के लिए। ओके फ्रेंड्स, तो उम्मीद करता हूँ कि मैंने आप लोगों को जितना बताया है उतने जानकारी को आप लोग हासिल करेंगे, और इस वीडियो के माध्यम से आप लोग काफी कुछ सीखे होंगे। अगर आप इस वीडियो को पसंद करते हो तो प्लीज उसे लाइक करें, और क्या और जानना है उसके बारे में आप कमेंट करें। अगर मेरे जानकारियों में कहीं गलती रहती तो आप मुझे कमेंट करके मुझे भी बता सकते हैं, क्योंकि टेक्निकल फील्ड में हर कोई मास्टर नहीं होता है, और टेक्निकल फील्ड एक ऐसी फील्ड है दोस्तों जहाँ पे लोग जिंदगी भर सीखते ही रहते हैं। जैसे कि एक डॉक्टर जिंदगी भर ऑपरेशन करे या दवा देवे, फिर भी वो सीखता ही रहता है। उसी प्रकार टेक्निकल इंजीनियर्स लोग भी जिंदगी भर कुछ न कुछ सीखते रहते, तभी जाके हमारी जो टेक्नोलॉजी वो कुछ नया बनती है। अगर ना सीखे तो नया नहीं बन सकती। इसलिए दोस्तों मैं आप लोगों से उम्मीद करता हूं कि आप लोग मुझे कमेंट करके भी कुछ बताएंगे, मेरे वीडियोस को लाइक करेंगे, और लाइक के साथ साथ आप मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब करेंगे, जहां पर आप लोगों को इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड हर वीडियो मिलेगी, और आपके कहने पर भी कुछ वीडियो बनाई जाएगी। जिस चीज में आपको दिक्कत हो, अगर आप कमेंट करते हैं तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि उम्मीद के साथ मैं कोशिश करूंगा कि आपकी मदद कर सकूं। धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।